गुलाब की महक भी फीकी लगती है, कि गुलाब की महक भी फीकी लगती है, कौन से खुशबू मुझ में बसा गए हो तुम। कि गुलाब की महक भी फीकी लगती है, कौन सी खुशबू बसा गए हो मुझ में तुम। जिंदगी क्या है तेरी चाहत के सिवा, कि जिंदगी क्या है तेरे चाहत के सिवा। ये कैसा ख्वाब मेरे आंखों को दिखा गए हो तुम, दिखा गए हो तुम। सुनील जी, ये शायरी आपको कैसी लगी है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और शायरी की एक भी लाइन अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू सुनील जी, थैंक यू।